साउंड इफेक्ट्स एनहांसमेंट एक ड्रामेटिक एस्पेक्ट्स है, इसलिए कि रियल लाइफ में शायद साउंड विल बी म्यूटेड, बट इट कैन बी यूज्ड एज ए नैरेटिव एलिमेंट। ये मैंने पहली बार मैकेनास गोल्ड में मैंने सीखा है। उसके बाद ऑफ कोर्स द ग्रेटेस्ट फिल्म मेड इन इंडिया, शोले। शोले ऑल्सो इट क्रिएटेड a very big impact, and then एक तमिल फिल्म थी वो अभवनन का सिंदूर हो गया। सो दीज आर द 3 फिल्म्स विच प्राइमरीली मेरे एक इम्प्रेशन। सो व्हेन आई वाज मेकिंग माई फर्स्ट फिल्म शिवा, मैंने वो तमिल फिल्म का जो साउंड डिज़ाइनर है उसी ने शोले में काम किया। ओह, और ये आपको पता नहीं था? मेरे को पता नहीं। Wow. So he said I was an assistant to R.D. Burman, and when they were mixing in London, he stole one tape of the Hollywood sound effects. ये तमिल फिल्म का वो stolen sound से, so वही stolen sound use करके मैंने शिवा किया। When you don't have the access to buy it, it's better to steal at least, yeah.